सर थैंक्स टू स्वामी जी, कपूर साहब को और सारी टीम को कि 3 हफ्ते पहले जब शुरू किया था मैंने कुंभक, उस वक़्त मेरी पोज़ीशन बहुत ख़राब थी, कफ़िंग बहुत ज़्यादा थी और चेस्ट कंजेशन काफ़ी ज़्यादा था। इन्हेलर 2-3 टाइम भी लिया करता था, एंटीबायोटिक भी था। इसके स्टार्ट में मुझे थोड़ी-सी चिंता थी भई शायद मैं नहीं कर पाऊँगा, लेकिन मैंने किया। वो करने के बाद मतलब हफ्ता भर तो वैसे ही रहा, लेकिन उसके बाद कफिंग आउट होनी स्टार्ट हो गई, जिससे रिलीफ मिलना शुरू हुआ और मन में भी खुशी हुई। तो आज की डेट में ये पोजीशन है कि मेरी कफिंग चेस्ट में बिल्कुल नहीं है और इन्हेलर भी मतलब फॉर्मेलिटी से मैं ले रहा हूँ, सिंगल टाइम ले रहा हूँ डे में, एंटीबायोटिक मेरा बंद है। तो इसके लिए मुझे आपको थैंक्स करना है और मुझे बहुत अच्छा लगा कुंभक और प्रैक्टिसेस जो इसकी हैं वो जो 3 करवाई हुई हैं, विस्तार वाली, महत वाली और जो वो अष्टांग वाली थी, वो सारी मैं कर रहा हूँ। उसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं आ रही, होल्डिंग में भी नहीं दिक्कत आ रही और चाहे वो एक्सेल है, चाहे इनहेल है और मेरे लिए अच्छा है, बहुत बढ़िया है सर।